कोई पेशेंट है जिसको सूखी खांसी आ रही हो, खांसी होने पर गले में खराश होना, हल्का हल्का जुकाम महसूस होना, खांसते खांसते सीने और पसलियों में दर्द होने लगा हो, यदि ऐसी कोई समस्या है तो डॉक्टर के द्वारा तस्क्यूडी एक सिरप के साथ में अमोक्सिसिलिन कैप्सूल मोन्टेल एलसी टैबलेट और डाइफेनहाइड्रामाइन कैप्सूल 2 से 3 दिनों तक लेने पर खांसी जड़ से खत्म हो जाती है।